गाइस जैसा कि आप देख रहे हैं हमने 4 महीने का प्लॉट का काम शुरू किया हुआ है और हमारा काम की जो हमारी बुनियाद थी, हमारी बुनियाद 4 फीट तक कंप्लीट हो चुकी है। अभी बुनियाद के ऊपर हमने सरिया वगैरह बंधवा दिया है और ये इधर हमने मशीन के साथ ये बीम भरने हैं। मिक्सचर मशीन के साथ ये बीम डलेंगे। ये हमारे 4 फीट के कॉलम है। ये हमारी बुनियाद तकरीबन 4 फीट तक की बनी है। ये हमने बुनियाद भी क्लियर कर दिए और हमने बीम भी तैयार कर दिए हैं। माशाल्लाह से हमारा काम जो सफ़र करता जाएगा, हम आपको इस काम की वीडियोस और इस काम की डिज़ाइनिंग वगैरह हम सब आपको दिखाएंगे। इधर 2 वॉशरूम है और इधर किचन है, वो पूरा है और उधर वो एक बैठक है वगैरह। ये 4 मरले का प्लाट है ये।